ये माननीय उच्चतम हाई कोर्ट का आदेश था। ये ग्रीन बेल्ट जो भी यमुना के किनारे ग्रीन बेल्ट है उसको एंक्रोचमेंट हटाई जाए। पिछले कई वर्षों से ये प्लानिंग चल रही है, तो हम हाई कोर्ट का सम्मान करते हैं। पर हमने उनसे कहा कि इस यमुना के किनारे बहुत सारे लोग कई वर्षों से बसे हुए हैं और इनका रोज का खाना कमाना यहाँ पे होता है। यहाँ पे अभी खेती उगी हुई है, तो इस तरह से अगर खेती खत्म हो जाएगी तो ये खाएंगे क्या। हमने दरखास्त लगाई है। हमने एलजी साहब और हमारी माननीय मुख्यमंत्री रेखा जी से हमने निवेदन किया है कि इनको कुछ टाइम की मोहलत दी जाए। हम न्यायपालिका का सम्मान करते हैं, पर इनका भी रोजी रोटी है। इनको कुछ दिनों के लिए समय दी जाए कि अपनी फसल काट लें।